आप सब का बहुत बहुत स्वागत है प्रीत पंजाबी कुकिंग आज आप बनाने हैं आटा नूडल्स नूडल्स भी मार्केट तो नहीं लेके आने अपने घर बनाने किस तरह बनते हैं नूडल्स चलो देखते दे हैं आप नॉर्मल आटे की एक रोटी बनानी है वेलनी है जिम्मे ये वेली है इस तरह आप रोटी बना के सिंपल ये बना के रखो ਗੋਬਲ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਗਰਮ ਕਰ ਲੈਣਾ ਫਿਰ ਇਸ ਚਪਾ ਰੋਟੀ ਜਿਹੜੀ ਵੇਲੀ ਉਹ ਪਾ ਦੇਣੀ RAM ਨਾਲ ਪਾ ਦੇਣੀ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ نیچے ਜਿਹਦੇ ਬਨ ਜਾਏਗੀ ਰੋਟੀ ਤੇ ਪੱਕ ਜਾਏਗੀ ਥੋੜੀ ਪਾਣੀ 'ਚ ਤੇ ਇਹ ਉੱਪਰ ਫਲੋਟ ਕਰੇਗੀ ਮਤਲਬ ਤੈਰੇਗੀ ਇਹ ਉੱਪਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਤੈਰੇਗੀ ਜਦੋਂ ਪੱਕ ਜਾਏਗੀ ਇਹ ਦੇਖੋ ਉੱਪਰ ਫਲੋਟ ਹੋ ਲੱਗੀ ਨਾ ਰੋਟੀ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਪਾਈ ਸੀ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਥੱਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੀ ਇਹ ਜਦੋਂ ਹੋ ਜਾਏ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ आराम नाल भी टुटे ना इस बार कट लैनी टुटे भी ना इस तरह इस तरह कट के पीजा कटने आप नूडल्स बना ये देखो इस नूडल्स बन रहे बहुत मोटे ना कट्टो बहुत बरीक ना कट्टो जो शाप चाकू है नाइफ है तो ले लो अदरवाइज पीजा कट लै लो पीजा कटने हथ कट का खतरा बच्चों ना कर देना बस ਆਪ ਕਰੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੂਰਲ ਸਾਰੇ ਬਣਾ ਲਓ ਸਾਰੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਤੇ ਨੂਰਲ ਇਸ ਤੇ ਆਪਾਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਘਿਓ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ 올ਿਵ ਆਇਲ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕੋਈ ਰਿਫਾਈਨਡ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਉਹ ਇਹਦੇ ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਲਗਾ ਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਜੋ ਇਹ ਆਪਸ ਚਿਪਕਾ ਨਾ ਜੁੜਨ ਨਾ ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਘਿਓ ਨਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਇਹ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸਿੰਗਲ ਸਿੰਗਲ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਆ सारे कट के इस तरह साढ़े आटा नूडल्स रेडी हो गए अगे आप किस तरह नूडल्स कुक करने कड़ाही थोड़ा जाम किया फिर ये देना प्याज इन प्याज बहुत ब्राउन नहीं करना पिंक तो थोड़ा ज़्यादा हो जाए बस ये जो आप पाया इससे थोड़ा जा नमक पा देना अद्धा चमच नमक पाता क्योंकि जेड आप सोसिस पानी हैं ना उन्होंने भी नमक होंगे सोया सॉस चिली सॉस टमैटो कैचअप सब नमक खुलता यह भी ध्यान रखना उसके अकोर्डिंग आप नमक पाना अपने प्याज पिंक हो गए फिर आप हरी मिर्च लंबा कटिया लंबा कटिया उसके बाद आप शिमला मिर्च में लंबा लंबा कटता वो पाता मेरे हसबैंड कैबेज नहीं खाते मतलब पत्ता गोभी नहीं खाते ही सो तो मैं पत्ता गोभी नहीं पाए ए, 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 तो इसे थोड़ी जी गाजर पाती इन्हें अच्छी तरह मिलाओ चपक दो चम्मच रेड चिल्ली पा लें दो चम्मच रेड चिल्ली पा ये आप एक चम्मच ग्रीन चिल्ली पा लेना सॉस दो चम्मच आप सोया सॉस पा देना सोया सॉस अपना कलर बहुत प्यारा देंगे एक डार्क सोया सॉस है दो चम्मच आप टमेटो कैचर पाते फिर इन अच्छी तरह हिला देना इस फिर आप आटा नूडल्स मिक्स कर लेंगे जो हमने आप बनाए हैं ना है होमेड आटा नूडलस सारे मिक्स में पा के इन अच्छी तरह हिलाना इस एक चम्मच आपका काली मिर्च का पाउडर पा देना स्पीन पाउडर हैं फिर इन अच्छी तरह मिक्स कर देना मिक्स तो। इस नूडल्स बनते रेडी हो गए और स्वाद भी और हेल्दी भी रहेंगे क्योंकि आप लोग पता है कि आपको पपाया है बहुत टेस्टी लगेंगे बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे कैचअ और पाना चाहो तो अपने पा सकते हो अपने आटा नूडल्स बन के रेडी हो गए और मेनु विश्वास है सबनों बहुत अच्छे लगेंगे। आटा नूडल्स करते हैं कारी बनाया सब कुछ और तो उस टेस्ट भी बहुत लगन गए यह है चाइनीज़ फूड बट अपन इंडियन तड़का लाया और इंडियन स्टाइल से बनाई और देखो थानू तो कैसी लगी है दसना जरूर